أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال الله تعالى في القرآن المجيد الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ الْحَقُّ مِن رَّبِّكَ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ صدق اللہ العظیم. محترم سامعین کرام، یہ سورۃ البقر کا پانچواں رکوع ہے جو آپ کے سامنے تلاوت کیا گیا ہے، اور آیت نمبر 146-147 جو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ بیان کر رہا ہے، فرما رہا ہے الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم وان فریقا منہم لیکتمون الحق وہم یعلمون. یہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اللہ تعالیٰ بیان فرما رہا ہے کہ وہ لوگ جنہیں کتاب دی گئی، یعنی قرآن سے پہلے جتنے بھی انبیاء علیہ السلام کو کتابیں دی گئی، ان سے اللہ تعالیٰ مخاطب ہے. یہ جن کو کتاب دی گئی وہ یعرفونہ، وہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو وہ پہچانتے ہیں اس طرح، کما اس طرح یعرفونہ کہ جیسے پہچانتے اپنا ہوں وہ اپنے بیٹوں کو. وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور یقیناً ایک گروہ اس میں ہیں، ان میں سے لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ، حق کو چھپاتا ہے، وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور وہ جانتے ہوئے. بہرحال یہ مہینہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا مہینہ ہے، اور آج 13 ربیع الاول ہے، کل 12 ربیع الاول تھا، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا یوم تھا. بہت سے پروگرام ہوئے جس کی وجہ سے درس جو ہے کل کی بجائے آج پیر کو رکھا گیا ہے. تو اس میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بشارتیں ہیں، وہ بشارتیں جو ویدوں کے اندر، پرانوں کے اندر، اور ہندو مذہب کی مختلف کتابوں میں، اپنشتوں میں الگ الگ طور پہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بشارتیں دیے گئے ہیں. تو میں گزشتہ اتوار جو بھوشیہ پران اور کلکی پران اور سریمت بھاگوت پران کے کچھ حوالے آپ کے سامنے پیش کیا تھا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک اور آپ کا پورا تذکرہ یہاں کے مقدس کتابوں میں، ویدوں میں، پرانوں میں ہیں، کیونکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے ہزاروں بلکہ لاکھوں سال پیشتر ہر مذہب کی کتاب میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ موجود ہے. کیا شان احمدی کا چمن میں ظہور ہے، ہر گل میں، ہر شجر میں محمد کا نور ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو انجیل، تورات، زبور میں تو واضح طور پر صحابہ اکرام ان بشارتوں کو پیش کیے، اور ان لوگوں کو اسلام سے مشرف با اسلام کے، یعنی اسلام میں داخل کیے، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جیسے انجیل میں احمد کا ذکر تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے وجود کو پیش کرے. تو اسی طرح ہندوستان کے اندر بہت سے کتابوں میں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک لکھا ہوا ہے، آپ کب آئیں گے، کس وقت آئیں گے، یہ سارے چیزیں ہیں. تو یہاں کی اگر قوم کو یہ بتایا جائے، کیونکہ یہاں کے لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ کلکی اوتار، آخری انتم رشی، وہ آنے والے ہیں. تو اسی تحقیق میں بہت سے لوگ، غیر اقوام کے لوگ، پنڈت آچاری لوگ، بہت سے کتابیں بھی لکھے ہیں، میں اس سے پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں، ڈاکٹر وید پرکاش اپادھیائے، انہوں نے دو کتابیں لکھی ہے، ایک ویدوں سے اور ایک پرانوں سے. ویدوں سے دلائل دے کر انہوں نے لکھا ہے نراشنس انتم رشی. نراشنس کے معنی ہوتے ہیں جس کی تعریف کی گئی، جس کی پرشنسا کی گئی، اس کو عربی میں محمد کہتے ہیں. تو سیم اس کے جو ہے میننگ ہے. اور دوسرا یہ ویدوں سے، نراشنس انتم رشی کے نام سے،
अने नराशंस और अंतिम अंतिम ऋषि के माने लास्ट प्रॉफिट, आखिरी पैगंबर, नराशंस के माने मोहम्मद। और पुराणों से इन्होंने एक किताब लिखा, वो कल के अवतार मोहम्मद साहब, कल के अवतार हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी कल के अवतार का जो हिंदुस्तान में इंतजार हो रहा है कि वो तलवार पकड़ के आएंगे, घोड़े पे बैठेंगे, खतना शुदा रहेंगे, और ये बहुत से जो है चोटी के रखने वाले नहीं रहेंगे, दाढ़ी रखने वाले होंगे, अजान देने वाले होंगे। तो ये इसमें श्लोकों में इस भविष्य प्राण के तीसरा जो खंड है, अध्याय 3 और खंड 3, और इसमें मसलसिल जो है 5 से लेकर 25-27 श्लोकों तक के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कसरत से नाम मुबारक 5 मरतबा आया है, और कसरत से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असाफ का तस्करा किया है। व्यास महर्षि जो कृष्ण जी के दूसरे खलीफा है, तो उन्होंने पुराण भविष्य पुराण लिखा है। तो वो भविष्य भविष्य पुराण के अंदर ये हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाजे निशानात बयान किए। तो ये पुराणों, क्योंकि पुराणों के जो मानने वाले हैं वो सनातन हैं, सनातन जैसे शंकराचार्य है और दूसरे भी हैं, तो ये सनातन जो है, वैसे तो दूसरे जो वेदों के आर्य है वो भी अपने आप को सनातन कहते हैं, लेकिन वो सिर्फ वेदों को मानते हैं, पुराणों को नहीं मानते। लेकिन जो शंकराचार्य है वो वेदों के अलावा पुराणों को भी मानते हैं, और यहाँ के जो उपनिषद वगैरह है इनको भी जो है ना मानते हैं। तो इसमें पुराणों में जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है, ये दूसरे जो आर्य समाजी जैसे लोग हैं वो इसकी कोई अहमियत नहीं रखते। तो बहरहाल डॉक्टर वेद प्रकाश उपाध्याय ने एक वेद से किताब लिखा है और एक पुराणों से, ये दो, कल के अवतार मोहम्मद साहब और नराशंस अंतिम ऋषि। तो बहरहाल ये कल के अवतार मोहम्मद साहब में पूरे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीरत का आपका मुतालिया करके, और पुराणों में जो दलायल है कल के अवतार के आने के वो सामने रख के, और बड़े बड़े 25 पंडितों से उसके दस्तखतें लेके कि मैं जो तहकीक कराऊँ ये सही है या गलत है, कोई मुसलमान मौलाना से नहीं बल्कि पंडितों से ये पुराणों के बारे में जो लिखे थे उससे जो है वो तस्दीक करा के उनके नाम और उनके लेटर्स भी, वो किताब कल की अवतार मोहम्मद साहब जो किताब है उसके अंदर वो लेटर भी इसमें छपे हुए हैं। तो बहरहाल इतने संस्कृत के जो है वो विद्वान जानने वाले, और ये ऐसे और कई बड़े बड़े पंडित जो है हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पुराणों में जो तस्करा है उसके बारे में वाजे कर चुके हैं। और इसी तरह एक जो है शंकराचार्य, जो पुरी के शंकराचार्य है, उन्होंने में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ की कि सारे वेदों का रस निचोड़ कर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही कलमे में पैगाम इस्लाम का, यानी अल्लाह का पैगाम दिए, इससे बड़े कोई धर्मात्मा नहीं है। और कुरान करीम को सारी दुनिया स्वीकार करना चाहिए, पढ़ना चाहिए, सारी दुनिया अगर कुरान करीम को स्वीकार कर ले, इस्लाम को स्वीकार कर ले, तो हिंदू धर्म का जो है ना इसमें अपमान नहीं है बल्कि सम्मान है, क्योंकि जो हमारे पास जो पुराणों में लिखा हुआ है हम उसी का पालन कर रहे हैं। जो अवतार ऋषि मुनि लोग जिस कल के अवतार की या नराशंस की जो भविष्य दिए थे उसी का हम पालन कर रहे हैं, तो हमारा धर्म और बढ़ेगा ये घटेगा नहीं, क्योंकि इस्लाम किसी धर्म को मिटाने के लिए नहीं आया बल्कि तमाम मजाहब को मिलाने के लिए आया। ये किसी धर्म को परिवर्तन करना महापाप है, परिवर्तन नहीं हो सकता, धर्म का सम्मेल हो सकता है, धर्म का परिवर्तन नहीं हो सकता, परिपूर्ण किया जा सकता है। इसलिए इस्लाम कन्वर्शन नहीं करता बल्कि कन्वर्ट नहीं करता बल्कि कंप्लीट करता है। इस्लाम परिवर्तन धर्म नहीं है बल्कि परिपूर्ण धर्म है। जिस तरह फल सारे झाड़ का सार होता है, कंप्लीट होता है, समुद्र समुद्र में एक नदी नहीं होती, तमाम नदियों का सम्मेल होने की वजह से समुद्र महातीर्थम कहलाता है। तो इस तरह अगर पुराणों के भविष्य भविष्यवाणी के मुताबिक अगर कल की अवतार जो अरब देश में, मैं ये पढ़ के आपको सुनाऊंगा, क्योंकि बहुत से लोगों का ये जो है ये आस्था है कि जो अवतार आते हैं वो भारत देश में हिंदुस्तान में आते हैं, तो ईश्वर का सिर्फ भारत ही सीमित नहीं है, सारा विश्व है, और सारे विश्व में अवतार जो है आए हैं, हर जगह उनकी जबान अलग है, भाषा अलग होने की वजह से हम ये समझते हैं कि जो हिंदी में संस्कृत में जो धर्म ग्रंथ लाएगा, यहाँ के जो टर्म्स, यहाँ की जो हमारे जो सिद्धांत हैं या हमारे जो टर्मिनोलॉजी, मतलब जो है ना हमारे जो सिद्धांत है उसके मुताबिक जो बात करेगा उसी को हम जो है अवतार या ऋषि मुनि समझते हैं। ये हमारी गलत फहमी है। अनेक जबानों में
अनेक जो है ना स्थानों पर, जैसे वेद के अंदर एक मंत्र है अथर्ववेद वेद का, के जनविव्रत बहुधा विवाचसम नाना धर्मानाम पृथ्वी यथोकसम, यानी जनविव्रत बहुधा विवाचसम, ये 12 खंड और मंत्र 45 में है। इसमें जो है नाना धर्म यानी अनेक धर्म है और उसके अलावा अनेक भाषाएं बोलने वाले, बहुधा विवाचसम, बहुत से भाषाएं भी यहाँ पर जो है विश्व में बोली जाती थी और बहुत से धर्म भी थे, ये जो है वेद में बताया गया। तो बहरहाल इस्लाम जो है वो सारे धर्मों को मिलाने वाला है, इसलिए अगर कोई इस्लाम में आता है तो वो परिवर्तन नहीं होता बल्कि परिपूर्ण होता है। इस्लाम जो है सारे धर्मों का सम्मेलन है। तो बहरहाल यहाँ पर भविष्य पुराण में और कल की पुराण में मैं गुज़िश्ता भी बताया था कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आपका नाम मुबारक और आप जिस जगह पर आएंगे, संभल ग्राम मुख्य से ब्राह्मण से महात्मना भवने विष्णु यशसा कल की ही प्रादर भविष्यति, ये श्रीमद् भागवत के पुराण का दूसरा जो है अध्याय है और इसकी संख्या जो है स्कंद 12 और इसका जो श्लोक है वो 18वां श्लोक है। इसमें बताया गया है कि संभल ग्राम के माने हैं जहाँ पर अमन हो, जहाँ पर शांति हो, और इसके माने डॉक्टर वेद प्रकाश उपाध्याय ने किया है कि दारुल अमन यानी बलदुल अमन या दारुल अमन यानी अमन का जो जो मुकाम है उसको, और इसको अयोध्या भी कहा गया। तो बहरहाल यहाँ पर वहां के जो मुख्य हैं उनके घर में कल की अवतार आएंगे विष्णु यश के माने अब्दुल्ला, कल की वहां पर जो है कल के प्रादर भविष्यति भविष्य में जो है वो आने वाले हैं, जो उनका भवन रहेगा जो संबल ग्राम है वो कल के अवतार के वालिद जो रहेंगे उनका जो घर है वो मक्के में रहेगा, ये बताया। और जो है विष्णु यश स्वेतम देवम दुष्ट दुराचार मर्दनम सुमति परमानंदम कल के वंदे जगत गुरु, यानी ये कल के पुराण अध्याय 2 और श्लोक नंबर भी 2 है इसका। इसमें बताया गया कि विष्णु यशस विष्णु के जो है भक्त स्वेतन देवल दुष्ट दुराचार दुष्टों को नष्ट करने वाले, दुष्ट और दुराचार को यानी बुराओं को मिटाने वाले, कल के अवतार की निशानी यही है। कल की के माने होते कली जो है ना कलंक को धोने वाला यानी बुराई को मिटाने वाला, शैतान का खात्मा करने वाला। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मक्के में आए, आप आने के बाद वहां पर सब जो है मूर्ख लोग बुतपरस्ती करने वाले, यानी जो है उनके पास जो विद्या तो था ज्ञान तो था लेकिन जो है वो ज्ञान से वो लोग जो है अधर्म पर चल रहे थे, उस उनके पास जो है ना धर्म सिर्फ अपने मर्जी के जो है बातों को या अपने मर्जी के भगवानों को बनाकर 360 भगवानों को रख के मक्के में पूजा करते थे। हालांकि वेदों के अंदर है पुराणों के अंदर कहीं भी नते प्रतिमास्ति के परमात्मा की जो है ना कोई प्रतिमा नहीं है, उसकी कोई छवि नहीं है, उसकी कोई मूर्ति नहीं है। तीर्थ दाने तप यज्ञ काष्ठे पाषाण केशदा शिवम पश्यति मूढ़ात्मा हृदय प्रतिष्ठिता, के परमात्मा जो है ना वो दिल में बैठा हुआ है, उसकी कोई मूर्ति नहीं है। और उस वो जो है वाचातीतम मनोतीतम भावातीतम अगोचरम निःशून्य निःशब्दम निरालम्बम ब्रह्मजते, उसकी कोई वो शून्य भी नहीं है, उसकी कोई छवि नहीं है। तो ये वेदों के अंदर, लेकिन मक्के के अंदर अपनी जो है ना आस्था से लोग मूर्तियों को बिठा रहे थे, तो वहां पर कल्कि अवतार वो जो है विग्रह आराधना को खत्म करने वाले। ये तो सारे हमारे जितने भी वैदिक संस्कृति धर्म के मानने वाले हैं ये सभी की आस्था है कि मतलब ये धर्म का सिद्धांत है। जैसे भगवद गीता के अंदर गया कि यान्ति देवा व्रता देवा पित्रो नियान्ति पित्रो व्रता भूते नियान्ति भूते ज मध्यापि नोपि माम, जो भूतों की पूजा करेगा वो भूत बन जाएगा मरने के बाद, जो पितरों की करेगा बद्रोहों की जो पूजा करेगा वो जो ना पितरों में चला जाएगा, और जो पत्थर की पूजा करेगा वो पत्थरों में चला जाएगा, और जो मेरी आराधना करेगा यान्ति देवता देवान पितरों यान्ति पितरों था भूते ने यान्ति भूते जा मध्यपि नोपि माम, यानी जो मुझे जो है पूजा करेगा यानी मेरी जो आराधना करेगा ये मेरी पूजा करेगा स्मरात, कृष्ण जी की जुबान से यानी भगवान की वाणी है, खुदा बोल रहा है कि मेरी बात मेरी आराधना करने वाले वो मुझ तक पहुंचेंगे। तो ये सारे हमारे धार्मिक सिद्धांत होने के बावजूद भी बहुत हिंदुस्तान में भी जो आज यहाँ पर जो विग्रह आराधना वगैरह ये जो नजर आती है, ये जो है लोग अपनी आस्था के लिहाज से यानी अपनी आस्था को सामने रखकर इन चीजों को ईजाद करें, वरना वेदों में या पुराणों में इसका कहीं भी वर्णन नहीं मिलता। कबीरदास बहुत खुले तौर पर जो है उनके पद्यम में
या जो है उनके दोहे में बताया गया, पाहन पूजे हरि मिले मैं पूजूं पहाड़, तासे चे चाकी भली पीस खाए संसार। यानी पत्थर पूजने से अगर भगवान मिलता तो मैं पहाड़ को पूजता, उससे भली तो चक्की है कि संसार को आटा पीस कर दे रहे। तो इस तरीके के बहुत से जो सिद्धांत है हमारे यहाँ पर धार्मिक ग्रंथों में मिलते हैं। तो कल की अवतार का जो कॉन्सेप्ट है, कल की अवतार वो विग्रह आराधना को बिल्कुल खत्म करेंगे। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 23 साल के अंदर मक्के में जो मूर्तियों को जो है पूजा करते थे उसको निकाल दिए। फिर बाद में जो वहां के रहने वाले उनको जब ये असलियत का पता चला, धर्म की जो हकीकत जब समझ में आई, वो लोग खुद अपने हाथों से मूर्तियों को निकाल के फेंके जो मूर्तियों की पूजा करते थे। तो इस तरह कल्कि अवतार वो जो है विग्रह आराधना को, और दूसरी चीज शैतानियत, शैतान को जो है ना खत्म कर देना। यानी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने के बाद में वहां पर जो बेटियों को जिंदा जला जाता था, आपस में झगड़े होते थे, दंगे फसादात होते थे, इन सारे चीजों को हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खत्म कर दिया। और आपकी हुकूमत में ऐसा अमन अमान कायम हुआ कि कोई भी आदमी, चाहे गरीब हो या दौलतमंद हो, कोई हो, अमन सुकून की जिंदगी जो है ना गुजार देता। आपके बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में, हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में यही जो शैतान, यानी शैतान से मरा दे के ये दुर्भावना और जो है लोगों के अंदर भ्रांति पैदा करने वाले, ये सारे लोगों का जो है सफाया कर दिए। इस्लाम एक पाकिजा मजहब जो है ना कायम हुआ हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में। अब एक चीज है कि कल के अवतार जो आएंगे वो सारी दुनिया से जो है वो बुराई का खात्मा करते, दुनिया में तो बुराई है आज नजर आ रही हर तरफ, लेकिन हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सिद्धांत से अपनी मौजूदगी में सारे बुराइयों को मिटाए और सारी दुनिया के बुराइयों को मिटाने का जो संविधान है, निजाम है, हमको जो है वो कुरान की सूरत में दिए कि सारी दुनिया के अंदर से जो बुराइयां हैं उसको मिटाने के लिए ये कुरान करीम हमारे लिए लाहे अमल है। सारे इसमें अवतारों की इज्जत है, सारे धर्मों की इज्जत है, सारे इंसानों की इज्जत है। अब बहुत से लोग ये जो है दलील देने की कोशिश करते हैं कि इस्लाम में कहाँ पर अमन है, हर जगह जो है फितने फसाद और हर जगह जो है दंगे हो रहे हैं, बहुत से हर जगह जो है लोगों के अंदर ऐसे फसादात कर रहे हैं, मार रहे हैं, टेररिज्म जो है ना बना दिया इस्लाम को। ये इस्लाम के जो मुखालिफिन हैं उनका जो है ना ये ऐसा छोड़ा हुआ एक ऐसा शोशा है, एक ऐसी जो है ना एक साजिश है इस्लाम के खिलाफ। इस्लाम तो 1400 साल से है, लेकिन ये 100 साल के अंदर जो है ये सारा इस्लाम टेररिज्म कैसा हुआ। हिंदुस्तान में इस्लाम आया तो हजारों लोग, लाखों लोग इस्लाम में धड़ाधड़ जो है ना इस्लाम में दाखिल हुए, यहाँ की पाकिजा तालीम को गले लगाए। फिर आज जो है ना 150 साल से ये इस्लाम की जो है ना टेररिज्म क्यों जो है ना बन गया। तो ये जो है ये दुश्मनान इस्लाम की एक साजिश है कि ये डिवाइड एंड रूल करके आपस में मुसलमान हिंदू मुसलमानों को लड़ाकर या ईसाइयों को मुसलमानों को लड़ाकर मजहबों में आपस में तफरीका डालकर ये मजहब के नाम मानने वाले लोग, गॉड इज नथिंग दैट इज वन पावर, लव इज गॉड, मनी इज गॉड, पैसे को खुदा और जो है जाहिरा इंसानों की नफसानी मोहब्बत को खुदा समझने वाले ये लोग जो है मजहब, क्योंकि मजहब के अगर बंदिशें आएंगे तो इनके जो हरामकारियां है, बदकारियां है, शराबखोरियां है, ये सब जो है ना खत्म हो जाएंगे। इस वजह से जो मजहब बुनियादी तौर पर जो है ना बुराइयों को मिटाने वाला है उसी को टेररिज्म के नाम से दुनिया में हाईलाइट करो। आज यही हो रहा है, सारी दुनिया में इस्लाम फैला, कभी भी जो है टेररिज्म का लफ्ज जो है ना सुनने में नहीं आया था, लेकिन आज जो है इस्लाम के खिलाफ लोग इतने बड़े बड़े जो है हंगामे कर रहे हैं। ये सब अंग्रेजों की या जो है मजहब के जो दुश्मन है उन दुश्मनों की साजिश है जिसकी वजह से मजहबी लोग आपस में लड़ रहे हैं। और दुनिया में 60 के करीब जो है ना मुसलमान जो है ना ममालिक है, अमन अमान से हर जगह है, चंद एक दो जो है ना मुल्कों में, और वो भी साजिश की बिना बुनियाद की वजह से, जो जाए ना झगड़े फसाद इधर मुसलमान को हाईलाइट करो, किसी को जो है ना मुसलमान का हुलिया बना दो और उसको जो है मुसलमानों का लीडर बना के दुनिया के अंदर जो है ना उसको शो करो, फिर उसके बाद देखो जी मुसलमान गले काटते हैं, मुसलमान फलां करते हैं, जुना करते हैं, ये सारे जो है ना इस्लाम को बदनाम करने की बहुत बड़ी साजिश है। वरना इस्लाम जहां पर गया अपनी जो है ना ऐसी अपना अमान की छाप जो है ना छोड़ा सारे मुल्क के मुल्क, इंडोनेशिया जो है जहां पर कोई फौज लेकर नहीं गए थे, सारे इंडोनेशिया जो है ना इस्लाम के अंदर कभी जो अमन अमान कायम रहता है। इसी तरह जब बहुत से मालदीव, छोटे छोटे जो है ना जजीरे जहां पर जो है कोई कभी कोई ऐसा फसाद, ऐसे जो है ना झगड़े जो है ना वो ऐसे खबरें नहीं आते, 60 से 1-2 मुल्क, और वो भी जो है कुछ साजिशें हैं पैसों की वजह से, रूलिंग करने के लिए या अपने कंपनियां डेवलप करने के लिए। अंग्रेज जो है
वो हथियार बनाते हैं, अमेरिका बनाता है, ब्रिटेन बनाते हैं, ऐसे लोग उनके हथियारों को बेचने के लिए कुछ फसाद करो, और जो है ना जब मुल्कों को जंग के लिए आमदा होना पड़ा, उनको जो हथियार की जरूरत पड़ी तो उनसे हथियार खरीदे। एक जो ना इंटरनेशनल साजिश है जो इस्लाम को बदनाम करने वाली है। वरना धर्म युद्ध का अगर जो कॉन्सेप्ट अगर देखेंगे तो हर मजहब में कि कृष्ण जी जो है ना भगवद गीता में बताते हैं कि हत्वा प्राप्स्यसि स्वर्गम जित्वा वा भुक्षस्य महम तस्मादितिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कृतनिश्चय। अय अर्जुन, तू जो है धर्म के लिए लड़, दुष्टों को मारने के लिए ठहर जा, अगर इसमें तेरी हत्या भी मर गया तो तू जो है ना स्वर्ग प्राप्त करेगा, जन्नत में जाएगा, और जिंदा रहा तो जमीन पर जो है ना राज करेगा, हुकूमत करेगा। इसलिए दुश्मनों से लड़ने के लिए कभी भी पीछे मत हट। तो भगवद गीता पूरी जंगों से भरी हुई है, और इसी तरह बहुत से कैसे कई जो है ना नबी सुलेमान अलैहिस्सलाम दुनिया में जंग करे, रामचंद्र जी एक जो है ना सीता को लाने के लिए पूरी लंका जला दी, कितनी जो है ना हमारे पास नरसिम्हा स्वामी नरसिम्हा अवतार जो यहाँ पर कितने जो है ना जंगो जिदाल करे हिंदुस्तान के अंदर। तो इसी तरह शंकराचार्य बुद्धियों को जो है यहाँ से निकालने के लिए कितनी बड़ी जो है ना जंग करे, कितने बड़े जो है ना यहाँ पर जो है कत्ल खून हुए, अशोक चक्रवर्ती, बहरहाल ये जो है ना बहुत बड़ी बड़ी दास्तान है। तो इस्लाम को जो है ना बदनाम करने के लिए लोग जो है इस्लाम जो है ना तलवार के जरिए फैलता है, इस्लाम टेररिज्म है, ऐसी बातें फैलाते हैं। वरना हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख, आपकी सीरत अगर पढ़ेंगे तो मुतासिर होंगे। कई लोग जो इस्लाम के खिलाफ जो है ना किताबें लिखे, वो लोग जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा सीरत देख के मुसलमान थे। तो यहाँ पर जो कल के अवतार जो दुष्टों को नाश करेंगे, कि विष्णु ऐसे स्वेतम दुष्ट दुराचार मर्दनम सुमति परमानंदम कल के वंदे जगत, दुष्टों को और दुराचारों को नाश करेंगे, बुराओं को, अच्छों को मारने का नाम जो है ना जिहाद नहीं है। मैं इससे पहले भी दर्शन में कह चुका हूँ कि बुराओं को जो है ना मिटाने के लिए जिस तरह कृष्ण जी और जिस तरह जो है ना तमाम मजहबी और सियासी समाजी जो है तमाम इंसानों का ये जो है नजरिया है कि बुराओं को जो है ना मिटाने के लिए जो है ताकत का इस्तेमाल करना चाहिए, वही जो है ना कुरान करीम के अंदर बताया। तो बहरहाल कल के अवतार बुराओं को मिटाने के लिए, बुराओं के साथ लड़ने के लिए कुरान करीम में आदेश दिया है, और जो है जहां पर जुल्म होता है जुल्म के खिलाफ जो है आवाज उठाना ये इस्लाम ने सिखाया। तो यही जो है कल के अवतार हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो है विष्णु एस एस स्वेतम दुष्टम दुराचार मर्दनम सुमति परमायनंदम कल के वंदे जगत गुरु, यानी कल की जो है ना वो जगत के गुरु रहेंगे। और दूसरा जो है द्वादश्याम शुक्ला पक्ष से माधव मासी माधवम, यानी द्वादश 10 पे 2 तारीख 12 तारीख को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत थी 12 रबी अव्वल, और जो है यहाँ पर वही तारीख लिखी हुई है द्वादश्याम शुक्ला पक्ष से माधव मासी माधवम 12 तारीख होगी, और बहार का महीना यानी जिसको अरबी में रबी अव्वल कहते हैं, और शुक्ल पक्ष यानी चांदनी रात के यानी 12 तारीख जो 15 तारीख तक जो पूनम होती है उसको जो है शुक्ल पक्ष कहते हैं। तो इसके बाद में जो है ये कल की पुरा इसमें एतस्मिन्नंतरे मिले चाचार्य जी, भविष्य प्राण का श्लोक है, भविष्य प्राण खंड 3 है और अध्याय 3 है, और उसका श्लोक 5 है, पांचवा श्लोक है, जिसमें मोहम्मद इति ख्यातः शिष्याका समन्विता, यानी वो अपने शिष्यों के साथ आएंगे। इसमें एक बात के मलेच्छ के जो माने हैं वो अक्सर जो पंडित है या यहाँ के लोग के मलेच्छ के माने यानी बिल्कुल जो है ना गंदा भूरा ऐसे जो है ना माने लेते हैं। तो हालांकि ये जो है कई इसके अलग अलग माने हैं, डॉक्टर वेद प्रकाश उपाध्याय भी करें कि जब जो है किसी अजीम हस्ती के साथ ये लफ्ज आता है तो वहां पर जो है ना मलेच्छ के माने होते विदेशी की माने होते, यानी हमारे जो है ना कल्चर से दूसरे कल्चर में रहने वाला, दूसरे मुल्क में रहने वाला, इसके भी माने जैसे सिंधु, सिंधु जो है हमेशा ये सत्य प्रकाश में ये दलील देते आ रहे हैं समाज जी के, सिंधु के जो माने होते हैं वो नमक के होते हैं और सिंधु के माने घोड़े के भी होते हैं। तो सिंधु अगर खाना खाने बैठे हैं तो वहां पर घोड़े अगर माना करे तो उसका जो है ना माना गलत हो जाएगा। कोई आदमी खाना खा रहा है अगर बोले सिंधु लाओ तो अगर कोई जो है ना घोड़ा पकड़ के लाए कि भाई सैंधु घोड़े को भी बोलते हैं नमक को भी बोलते हैं तो ये अनर्थ है। तो इसी तरह यहाँ पर भी जब वहां पर आप अपनी बात समझाने के लिए ये मिसाल देकर जो है समझाते तो यहाँ पर आपकी तारीफ की जा रही कि तस्मिन अंतरे मिले चाचरण संबंधिता आचार्य होंगे और जो है ना वो बहुत जो है ना सम्मान के साथ आएंगे। इतिख्याता शिष्य शाखा समान अपने शिष्यगण के साथ यानी अपने जो है अनुयायी के साथ अपने साहबा के साथ आएंगे। तो वहां पर आप जो है ना ये गलत माने करना कि वो बुरा होगा तो ये जो है इसके नफ्से मजमून यानी जो इसके जो इसका जो
जो संदर्भ है यानी उसकी जो प्रसंग है वो प्रसंग से जो है ना हटी हुई बात होती है। तो प्रसंग में एक है उनकी जो ना अच्छाई बयान की जा रही। अच्छा वो एक ही नहीं है बल्कि उसके साथ दूसरे भी जो है ना जो श्लोक है उसके अंदर भी नाम जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम उनकी तारीफ बताई गई है। तो वो अपने जो है ना शिष्यों के साथ आएंगे। तो उसके बाद में दूसरा और एक मंत्र है नृपच्चैवा महादेवम मरुस्थल निवासिनम गंगा जलस्य संसनाप्य पंचगव्य समन्वित है। ये श्लोक नंबर 6 है। तो पहले जो था वो 5 था ये 6 है। तो उसमें एक नृपच्चैवा महादेवम मरुस्थल निवासिनम ये जो है मरुस्थल मरुस्थल कहते हैं रेतेली जमीन रेगिस्तान। रेगिस्तान में जो है आप आएंगे आपका जो निवास होगा वो रेगिस्तान में होगा। रेगिस्तान यानी अरब जो रेगिस्तान का इलाका है सहरा है तो वहां पर जो है वो आएंगे। गंगा जलस्य संस्नाप्य पंचगव्य समन्वित गंगा जलस्य संस्नाप्य एक जो है ना तशरी तलब जो है ना जुमला है गंगा जल उनको गंगा जल से स्नान किया कराया जाएगा। अब ये गंगा जल क्या है गंगा जल जो है हम ये जो उमूमन गंगा जल पानी कुरान करीम में इन्ना शानिया का हुआ लगता हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आबे कौसर दिया जाएगा आबे कौसर अता किया जाएगा। तो इसी तरह यहाँ पर भी बहुत से आध्यात्मिक जो है ना तथ्यों को बताया गया तत्व ज्ञान है इसके अंदर। तो ये जो है गंगा जलस्य नृपच्चैव महादेवम मरुस्थल निवासिनम गंगा जलस्य गंगा जल से मुराद ये जो है गंगा का पानी नहीं है जो हम जो है ना पानी पीते हैं। गंगा अमृत ज्ञान को भी गंगा गंगा जो है ना जल कहा गया। जैसे भगवद गीता के अंदर है सर्व उपनिषद गावो दुग्धा गोपाला नंदनाहा सारे उपनिषद जो है वो गाय हैं। उपनिषद गाय किताब गाय कैसे होती है लेकिन इसमें अध्यात्म है। जिस तरह हम किताब से गाय से हम दूध जो है ना लेकर उसका सार लेकर अपनी जो है ना सेहत या अपनी गजा बनाते हैं जिससे हमारी सेहत है यानी हम जो है ना तंदुरुस्ती के लिए उसके जो है ना दूध का इस्तेमाल करते हैं। तो इसी तरह हमारी आध्यात्मिक जो है ना शक्ति के लिए हमारी जो है ना रूहानी ताकत के लिए ये जो किताब है जो भी धर्म ग्रंथ है वो गाय के ममासिल है सर्व उपनिषद गाव दुग्ध गोपाल नंदनहा। तो इस तरह यहाँ पर गंगा जल से मुराद ये गंगा का बहने वाला पानी नहीं है जो हम जो है ना रोज पी रहे हैं रोज गंगा में नहा रहे हैं फिर गंदे हो जा रहे हैं। तो ज्ञान का जो ना गंगा है यानी ज्ञान का जो अमृत है वो अमृत से जो है ना वो नहलाया जाएगा। तो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अलम नशरह लका सदरक वजान अनका विजरक लजान को जहरक वरफाना लका जिक्र आपका शर सदर यानी आपको ऐसा ज्ञान गंगा दिया गया। यह कुरान जो है गोया के गंगा जल है जो सारी दुनिया के पापों को धोने के लिए सारी दुनिया की बुराइयों को मिटाने के लिए ये जो है ना अमृत ज्ञान बन गया। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो जो है ज्ञान लेके गंगा जलस्य संस्नाप्य पंचगव्य समन्वित है गंगा जल से उनको स्नान किया कराया जाएगा। और जो है पंचगव्य पंचगव्य जो है ना गाय के 5 अमृत दिए जाएंगे। 5 अमृत जो है ना पहली बात तो ये कि गाय को ये जो है ना पैरों वाली गाय समझना ये आध्यात्मिक जो है ये तत्व ज्ञान के विरोध है खिलाफ है इसके क्योंकि वेदों को भी गाय कहा गया वेदों को बहुत से नामों से याद किया गया। वेद भी जो है वो ज्ञान गंगा है। और जो है ऋग्वेद का जैसे ऋग्वेद का पहला मंत्र है ऋग्वेद के ना अग्नि अग्नि मिले पुरोहितम अग्नि मिले पुरोहितम यानी जो है ना भगवान को अग्नि कहा गया अग्नि मतलब फायर आग अग्नि अग्नि मिले पुरोहितम यज्ञस्य देव मृत्युविज्जम होता रत्न धातमम यानी जो है रत्न से सम्मान करने वाला जो वो जो ईश्वर है वो जो है वो अग्नि है अग्नि मिले पुरोहितम अग्नि जो पुरोहितों को जो सम्मान करने वाला यानी अपने बंदों को एजाजात बख्शने वाला हीरे जवाहरा से मतलब हीरे देने वाला नहीं है यानी ये जो हीरे तो जो ना जमीन में पड़े हुए खोद के निकालते ईश्वर आके देने की क्या जरूरत है इसमें। आज पहाड़ खोद रहे हैं समंदर में जा रहे हैं हीरे निकाल रहे हैं ईश्वर आके जो है ना वो हीरे जो है अपने भक्तों को हीरों का ताज पहनाना उसके गले में जो है ना सोना चांदी डालना ये ईश्वर की इसमें इसकी क्या जरूरत है। तो ये तो इंसान भी कर रहे हैं हकीकत में जो हीरे यानी जो ना जो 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 रत्न है वो रत्न क्या है वो जो ना अमृत ज्ञान है ऐसा ज्ञान है जो ईश्वर जो है ना अपनी कृपा से यानी परमात्मा खुदा जो है ना अपने फजल से उसको जो है ना कलाम अपने जो उसके उसके मुंह में डालता है या उसकी जो है जबान से ऐसे बातें निकालता है जिससे जो है उसकी इज्जत दुनिया के अंदर दुबाला हो जाती है। तो ये जो है पंचगव्य पंचगव्य से अब पंचगव्य को वो लोग जो है गाय का
पेशाब गाय का गोबर, गाय का पसीना, गाय का रेट, गाय का लोहा, ये पांच जो है ना चीजें निकालकर इसको जो है शुद्धि बना के बने कि ये जो है ना पंचगव्य तो तुम बनाए अपनी तरफ से बनाए, ये जो है ये तो गंदी चीजें कैसे जो है ना ये उसकी जो है अमृत होंगे ये उसका जो है। तो हकीकी मानों में ये आध्यात्मिक ज्ञान है। तीसरे माने में कल किया होता हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पांच अहकाम जो इस्लाम के दिए जिससे सारी दुनिया की जो है ना नजासत को जो है ना दूर किया जा सकता है, नमाज है, रोजा है, हज है, ज़कात है और इस्लाम के लिए जो है कुर्बानी देना है, ये सारे जो है ये अमृत है। कुरान करीम के कुरान इन्हीं जो है ना पांच चीजों से दुनिया को जो है ना पाकिजा करता है, तस्किया करता है। युज़क्किहिम युअल्लिमहुम किताब वल हिक्मा, कुरान करीम के इरफान से युज़क्किहिम लोगों को जो है ना पाक करते हैं, कुरान करीम जो है ना पाक करने के लिए। बहरहाल ये कुरान दूसरे माने में एक अमृत गंगा है, एक अमृत का जो है ना अमृत जल है जिसका जो है ना अमृत सारी दुनिया को पिलाया जाता है, इरफान कुरान करीम का इरफान। इसलिए कहा गया कि कुरान जो है कुरान में हो गोता जन है मर्द मुसलमान, अल्लाह करे तुझको अता जिद्दत किरदार। और जो है एक श्लोक में बताया गया कुरान करीम की तारीफ में कि संकल्प सिद्धम श्लोके श्लोके शतसहस्र शताधिकम सर्वशास्त्रार्थ तत्वानाम सारम श्रुति मनोहरम, यानी जो है दिलों को जीतने वाली किताब अमृत और जो है मनोहर, मनोहर माने वजह दिलों को जो है ना जीतने वाली, दिलों को जो है मतमईन करने वाली किताब वो जो है जिसके अंदर 6666 जो है ना श्लोक रहेंगे। इस कुरान करीम का तस्करा इसमें बताया। तो भरा ये इसमें जो है ये बताया गया कि गंगा जल से संस्नाप्य पंच गव्य समन्वित है, गाय की जो पांच अमृत है, गाय से मुराद इस्लाम है, कुरान है, कुरान करीम की जो मारिफत है उसकी तरफ जो है ना इशारा जो है ना बताया गया है। वरना ये जाहिरा गाय का जो अमृत है वो कल्कि अवतार ईश्वर अवतार आकर जो ये तो हर कोई जो है जो गाय पालने वाला है वो जो है ना बांट रहा है दुनिया में, फिर जो है अवतार आकर जो है ना ये पांच अमृत देगा या उसको जो है ना पांच अमृत गंगा जल से स्नान करा जाएगा। क्या गंगा जल में स्नान दूसरे लोग नहीं कर रहे, हर कोई शुद्र से लेके बल्कि जानवर सारे जो है ना कीड़े पतंगे तब जो है ना वो पानी पानी से जो है ना इस्तेफादा हासिल कर रहे। तो ये गंगा नहीं है, गंगा में तो जो है ना लोग भरी है, जब से दुनिया है जब से गंगा भरी है पापी लोग तो बराबर है, लेकिन पाप उसी वक्त धोया जा सकता है जब ज्ञान गंगा से कोई रूहानी आध्यात्मिक पुरुष आध्यात्मिक जो है ना वजूद इससे, और वही काम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे अरब की जो है ना बुराइयों को मिटा दिए, धो दिए और उनके अंदर जो है रूहानी आध्यात्मिक ज्ञान पैदा किए। अरे श्लोक में आके नरपचेवा महादेव, ये जो है और ये सातवां जो श्लोक 12वां श्लोक है कि अयोनि समरो मताहा प्राप्तवान दैत्यवर्धनहा मोहम्मद इत्याख्यातः पश्याचि तत्कृति प्राहा। इसमें ये बताया गया है कि मोहम्मद इत्याख्यातः अयोनि समरो मता, अयोनि मतलब जो है जिसमें इंसान से जाहिरा जिस्म से आपका ताल्लुक नहीं होगा रूहानी वजूद, हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक सूफिया औलिया अल्लाह बुजुर्गान दीन का फरमान है निस्बते नीस्त बजाते दो बनी आदम का, जाहिरा जिस्म से आपका कोई ताल्लुक नहीं, आपका जो है ना रूहानी वजूद है अल्लाह नूरुस समावाती वल्लाह, जैसे अल्लाह जमीन और आसमान का नूर है हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नूर है। कद जाकुम मिन अल्लाह नूरुन व किताबुम मुबीन, अल्लाह ने आपको नूर ज्योति कहा है कुरान करीम के अंदर, और ज्योति रूप वो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जिनको यहाँ पर बताया गया है कि अयोनी समरमता वह अयोनी जो है रहेंगे, यानी जो है उनका जिस जाहिरा जिस्म से ताल्लुक रहेगा, ये जो है ना इसके अंदर मतलब बताया गया। अब इति श्रुत्वा नुरपच्चैवा स्वदेशान पुनरागमत मोहम्मदश्च तेसात सिंधु तीर मुपायेव, यानी जो है ना सिंधु के इलाके सिंधु जो है ना हिंद और सिंध, मैं गुज़िश्ता भी इसमें बताया था ये हिंद और सिंध से जो है ना जो लगावा जो इलाका है अरब से जो है ना ये, क्योंकि सिंध की जो जो समंदर का जो तट है समंदर का जो जो वहां पर जो है बंदरगाह है वो जो है बहरे अरब से लगा हुआ है, इस वजह से यहाँ पर जो है सिंध का तस्करा किया गया है। और स्थापित और एक श्लोक है ये भविष्य प्राण का श्लोक नंबर 22 है, इसमें बताया गया स्थापितम तैश्च भूमध्य तत्रोक्षुर्मद तत्प्राह मधिनामपुरम जातम तेश तीर्थ स्मं स्मर्तम। इसमें जो है मधिनामपुरम यानी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस जगह हिजरत करके आएंगे और जहां पर आपका निवास है अपने घर बनाएंगे दोबारा, तो उसको जो है मदीनापुरम, मदीना मदीनापुर, पुर के माने गांव के होते हैं मदीनापुरम, और ये जो है मदीने का जिक्र गायत्री मंत्र यानी जो है ऋग्वेद के अंदर भी है
जो है यजुर्वेद में गायत्री मंत्र है, इसके बाद और एक जो है ना गायत्री छंद, जिसको गायत्री छंद कहा जाता है, उसमें जो है एक बताया कि मदीनाय श्रद्धा भूयश्च श्रद्धा शतात, इसमें जो यजुर्वेद में है। तो बहरहाल यहाँ पर ये बताया कि मदीनाम पुरम जातम तेष तीर्थ स्मन समर्थम, वो मदीना जो जो है तीर्थ स्थान होगा, सारी दुनिया से मुसलमान जो वहां पर जो है हज के लिए जाते हैं, मक्का भी जाते हैं तो मदीना भी जाते हैं, तो वो तीर्थ स्थान होगा। और भूमध्य, सबसे बड़ी दलील यहाँ पर ये बताई गई है कि स्थापितम तैश्च भूमध्य, जमीन का जो है ना ये दरमियानी इलाका होगा, काबतुल्लाह को भी जमीन का जो है मध्य स्थान बताया गया है। अष्टचक्र नवद्वारा देवानाम प्रयोध्या तस्याम हिरण्या कोशा स्वर्ग ज्योतिश्वरता, मक्के को जो है वो दरमियान दुनिया का जो है दरमियानी, संभल ग्राम मुख्य से ब्राह्मण से महात्मा, संभल ग्राम जो है दरमियानी इलाका बताया गया। यहाँ पर मदीने का जिक्र जो है ये भविष्यकरण इसका जो है श्लोक जो है ना 22 है, खान 3 अध्याय 3 श्लोक जो है ना 22 है। और लिंगत छेदि शिकाही नहा शमशुद्धारी उच्चलापी सर्वभक्षी जनमम, यानी सर्वभक्षी जनमम, इसमें जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुद लिंगत छेदि, आप मख्तून रहेंगे, खतना शुदा रहेंगे और अजान देने वाले होंगे, दाढ़ी छोड़ दाढ़ी जो है ना दाढ़ी वाले रहेंगे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, ये सारे अवसाफ जो है यहाँ पर बताए गए। ये एक श्लोक नहीं है, ये जो है ना पूरे 27 तक जो है ना श्लोक जो है ना इसमें पूरी हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत नजर आए कि मदीना शहर, आपका नाम मोहम्मद और आप खतना शुदा रहेंगे, दाढ़ी वाले रहेंगे, अजान देने वाले रहेंगे, मुसलमान जो है ना धर्म का स्थापन, इस्लाम धर्म मुसलमान के नाम से जो है ना स्थापन करेंगे, ये सारे जो है तफसील जो है ना इसके अंदर जो है हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत लिखी हुई है। तो इतने खुले जो है ना वाज़े तौर पर दलाल होने के बावजूद भी इन चीजों को जो है ना समझना ये जहालत है। यही बात अल्लाह ताला यहाँ पर बयान फरमा रहे कि अल्लज़ीना आतना हुमल किताब यारिफूनहु कमा यारिफून अबनाहुम व इन्ना फरीक़ा मिनहुम लयक्तुमूनल्हा, एक फरीक जो है वो जानबूझ कर छुपाए, सब नहीं छुपाते, बहुत से लोग जो है इसको जब देखे प्राणों को तो जो है धड़े धड़ इस्लाम में दाखिल हुए, मुसलमान हुए, इस्लाम कबूल करे भेद देख कर, प्राण देख कर। तो बहरहाल ये हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है बशारतें यहाँ की किताबों में लिखे हुए हैं, अल्लाह पाक हमें इसको समझने और समझाने की तौफीक अता करे। बारकल्लाहु लना वलकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़अना वइय्याकुम बिल ज़िक्रिल हकीम, सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वसलामुन अलल मुरसलीन वल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।